हेलो गाइस, वेलकम टू बैंकपीडिया एजुकेशन चैनल। आज फिर से सीईटी के रिगार्डिंग एक अपडेट आया हुआ है और आपको स्क्रीन पे भी शो हो रहा है यहाँ पर। दैट इज़ सेंटर टू सेटअप नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी 1 सीईटी फॉर रेलवे, बैंक एंड एसएससी। यानी कि यूनियन कैबिनेट ने फाइनली अप्रूवल दे चुका है टू सेटअप अ नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी फॉर कंडक्टिंग कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट फॉर रिक्रूटमेंट ऑफ ऑल नॉन गेजेटेड पोस्ट इन सेंट्रल गवर्नमेंट एंड पब्लिक सेक्टर बैंक्स। ओके, तो सीईटी जैसे कि हम सब जानते हैं कि जितने भी आपके गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट होते हैं फॉर रेलवे, बैंक एंड एसएससी, इन सभी के लिए एक सिंगल पेपर बनाने की यहाँ बात हो रही थी काफ़ी टाइम से, जिसमें आपके केवल नॉन गेजेटेड पोस्ट ही इंक्लूड किए गए हैं। यानी कि आपके जो ग्रुप बी एंड ग्रुप सी के पोस्ट हैं एंड इसमें जो हमारी ऑफिसर पोस्ट हैं उनको इंक्लूड नहीं किया गया है। ओके, तो इसी के रिगार्डिंग कुछ अपडेट्स हैं, तो देखते हैं यहाँ पे और क्या गिवन है। यूनियन कैबिनेट हैज़ अप्रूव्ड अ प्रपोजल टू सेटअप एनआरए। ओके फाइन, ये तो ऊपर डिस्कस हो चुका है। देन आपको यहाँ पे इसके जो की पॉइंट्स है वो यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये आर दी मेजर चेंजेस अंडर दी एनआरए। तो सबसे पहला पॉइंट है, देयर विल बी नो सेपरेट एग्जामिनेशन बट अ सिंगल सीईटी फॉर रिक्रूटमेंट इन नॉन गेजेटेड पोस्ट इन द गवर्नमेंट एंड पब्लिक सेक्टर्स। तो ये तो यहाँ पे पहले इन्फॉर्म कर दिया था कि एक सिंगल ऑनलाइन सीईटी होगा। जितने भी बैंक्स, रेलवे एंड एसएससी हैं उन सभी का जो पहला पेपर होगा बेसिकली वो सेम होगा। एंड देन जो मेंस होगा वो फिर जैसा आपका नॉर्मल आज तक होते आया है उसी तरह होगा कि बैंक का डिफरेंट मेंस, रेलवे का अलग और एसएससी का अलग। लेकिन जो इनका प्रीलिम्स है वो सभी के लिए कॉमन हो गया है। आपको प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है, उसके बाद आप जहाँ भी जाना चाहते हैं वहाँ जा सकते हैं। कि आप किसी को बैंक में जाना है, एसएससी में जाना है, फिर उसके रिस्पेक्टिव वो उसके लिए आगे मेंस देगा। देन यहाँ पे सेकंड पॉइंट है, द सीईटी स्कोर विल बी वैलिड फॉर 3 years फ्रॉम द डेट ऑफ रिजल्ट डिक्लेरेशन। ओके, यानी कि आपका जो भी सीईटी का स्कोर होगा अगर आपने उसमें क्वालिफाई कर दिया है तो ये आपका 3 years के लिए वैलिड होगा। तो ये यहाँ पे बहुत ही अच्छा पॉइंट है कि अभी तक क्या होता है कि आपने जैसे फॉर एग्जांपल बैंक में अगर हम बात करें, फॉर एग्जांपल आपने आईपीएस पीओ का प्री निकाल दिया, ओके, बट अनफॉर्चुनेटली आपका मेंस में कुछ नंबर से रुक गया, तो आपको नेक्स्ट ईयर फिर से प्रीलिम्स देना होता है। बट यही चीज़ यहाँ पे अब रिमूव कर दी है। अब आपका सीईटी में आपका एक बार जो स्कोर आ चुका है वो आपका 3 years के लिए वैलिड होगा। यानी कि नेक्स्ट टाइम जब भी पेपर होगा आप सीधे मेंस के लिए बैठेंगे ना, आपको बार बार सीईटी देने की ज़रूरत नहीं है। ओके, देन थर्ड पॉइंट है, ईच कैंडिडेट विल गेट 2 additional चांसेस टू इम्प्रूव देयर स्कोर। तो ये भी यहाँ पे बहुत ही अच्छा पॉइंट है। हर कैंडिडेट को यहाँ पे एडिशनल 2 चांसेस दी जाएंगे ताकि वो अपना स्कोर इम्प्रूव कर सके। और उसके बाद जो उन तीनों में से बेस्ट होगा, बेस्ट आउट ऑफ 3, वो आगे कंसिडर किया जाएगा। देन सीईटी मेरिट लिस्ट बाय एनआरए विल ऑल्सो बी सप्लाई फॉर रिक्रूटमेंट टू स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स ऑन अ कॉस्ट शेयरिंग बेसिस। ओके, तो जो उसका सीईटी जो स्कोर है वो आपका जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं उनके लिए भी वैलिड होगा, आपकी जो स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स हैं बेसिकली उनके लिए। Okay, then the NRA will be similar to National Testing Agency that conducts common entrance exam for admission in undergraduates score in medical and engineering colleges across India. So यानी कि जो NRA है वो सिमिलर होगा आपका नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के तरह। ओके, जो आपका अभी जितनी भी आपके जेई और नीट वगैरह इन सब के बेसिकली जो अंडर ग्रेजुएट्स कोर्स होते हैं उनके लिए जो पेपर कराते हैं उन्हीं की तरह ये आपका एक एजेंसी बनाई जाएगी। ओके, तो ये यहाँ पे कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे ना। फाइनली यहाँ पे एक जो क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा होगा वो यही है कि ये कब से इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ओके, तो इसके रिगार्डिंग अभी कोई भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे गिवन नहीं है और गवर्नमेंट के तरफ से कोई भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं की गई है। बट ये हम एक एस्टिमेशन लगा सकते हैं कि अभी तो जैसे कि आप जानते हैं कि आईपीएस पीओ भी आ चुका है एंड एसबीआई क्लर्क मेंस होना बाकी है, आरबीआई क्लर्क मेंस होना बाकी है एंड आईपीएस क्लर्क में भी इसके होने के बहुत कम चांसेस हैं। पर यहाँ पे सीईटी के इम्प्लीमेंट होने के नेक्स्ट ईयर काफ़ी चांसेस बढ़ जाते हैं। यानी कि आपकी जो 2021 में रिक्रूटमेंट आएगी, जितनी भी फरवरी से या फिर मार्च से जो भी आपकी नया कैलेंडर रिलीज़ होगा तो उसमें हमें हो सकता है कि सीईटी देखने को मिले। ओके, क्योंकि सीईटी के बारे में बहुत पहले से बात हो रही है बट ड्यू टू लॉकडाउन यहाँ पे इसमें डिले हो गया। तो बट यहाँ पे अभी गवर्नमेंट ने इसको अप्रूवल दे चुका है तो डेफिनेटली यहाँ पे इसके रिगार्डिंग कुछ ना कुछ स्टेप्स लिए जाएंगे। ओके, सो बी प्रिपेयर एंड देखते हैं यहाँ पे कि इसका कैसा सिलेबस रखा जाएगा या फिर इसमें और क्या चेंजेस होंगे। इसके रिगार्डिंग कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन आएगी तो हम डेफिनेटली इसे कवर करेंगे। सो दिस इज़ ऑल फॉर टुडे। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड जाने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।